गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई वेलकम यू ऑल टू द ऑनलाइन क्लासेस ऑफ SGOI. सो वी वर डूइंग एक्सरसाइज 6B. इनफैक्ट वी हैव कंप्लीटेड टिल एक्सरसाइज 6C, दैट वाज HCF हाईएस्ट कॉमन फैक्टर. टुडे वी विल बी लर्निंग हाउ टू फाइंड द LCM, दैट इज लीस्ट कॉमन मल्टीपल. इट ऑल्सो हैज टू डिफरेंट मैथड्स टू बी सॉल्व. फर्स्ट इज प्राइम फैक्टराइजेशन मैथड एंड द सेकेंड वन इज कॉमन डिविजन मैथड. Exercise 6D, question number 1 is saying that you have to find the LCM by prime factorization method, and question number 2 is saying that you have to find the LCM by common division method. Okay? So, question number 1, fifth part I am going to tell you, and question number 2, second part I am going to tell you, so that you can understand how to solve the LCM by the two different methods. So, question number 1st, fifth part is, find the LCM of 27, 54 and 90 by prime factorization method. So in this method, what we are required to do? We are required to find the prime factors of the given numbers independently. Okay, 27, 39, 27, 3, 3 is a 9 and 3, 1 is a 3. For 54, 2, 2 is a 4, 2, 7 is a 14, now 3. 9 27 3 3 is a 9 and 3 1 is a 3 then 90 2 2 4 is a 8 and 2 5 is a 10 3 1 is a 3 3 5 is a 15 3 5 is a 15 and 5 1 is a okay so what we have done we have found out the prime factors of 27 54 and 90 independently. Now what we will be doing, we will be writing their factors. What is any factors? 3 to 3 into 3. Factors of 54. 2 into 3 into 3 into 3. And factors of 90. 2 into 3 into 3 into 5. Okay. Now LCM kaise find karenge? LCM will be equal to, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू सी कि 2 के मैक्सिमम फैक्टर्स कहां पर हैं. इसमें 2 के फैक्टर्स ही नहीं, इसमें एक फैक्टर है, इसमें भी एक फैक्टर, तो मैक्सिमम मिनिमम केस ही नहीं हुआ, एक ही फैक्टर है मैक्सिमम, तो 2 लिख देंगे मल्टीप्लाई. 3 के मैक्सिमम फैक्टर्स कहां दिख रहे हैं? यहां भी 3 है, यहां 3 है और यहां पे 2 है, तो 3 के मैक्सिमम फैक्टर्स कितने हैं? 3 3 * 3 * 3 ना. 5 के मैक्सिमम फैक्टर्स, यहाँ 5 का फैक्टर नहीं, यहाँ 5 का फैक्टर नहीं, यहाँ पे 1 है, तो एक बार 5 लिखते हैं. सो LCM विल बी 5 3 जा 15, 15 3 जा 45, 45 3 जा 135 एंड 135 इनटू 2 दैट इज 270. सो फ्रॉम हियर वी कैन सी दैट द LCM ऑफ 27 54 एंड 90 विल बी 270. ठीक है. नाउ कॉमन डिविजन मैथड, हाउ टू फाइंड द LCM बाय कॉमन डिविजन मैथड. सो इन दिस वॉट वी विल बी डूइंग, विल बी फाइंडिंग और फैक्टर्स ऑफ द गिवन नंबर्स, मतलब ऑल एट अ टाइम, है ना, सारे नंबर्स एक साथ लिखोगे और फिर उनके फैक्टर्स करोगे. 2 से स्टार्ट करेंगे, 2 6 से 12, ये डिवाइड नहीं होगा, एलजी दिखेंगे 15, 2 9 से 18 एंड 2 1 से 2, 2 2 से 4, 12 होगा. ठीक है, अगेन विद 2, 2 3 जा 6, ये डिवाइड फिर से नहीं होगा, 15, ये भी नहीं होगा, 9, 2 6 जा 12. नाउ अगेन विद 2, 3, 15, 9 एंड 3. अब कोई भी ऐसा फैक्टर नहीं बचा इसमें जो 2 से डिवाइड हो, कोई नंबर नहीं बचा जिसका फैक्टर 2 हो बोल सकते हैं यहाँ पर, तो 3 से करेंगे, 3 1 जा 3, 3 5 जा 15, 3 3 जा 9, 3 1 जा 3. अगेन विद 3, 1 ऑलरेडी है, यहाँ 5 ही रहेगा, 1 एंड 1. नाउ 5 बचा तो 5 से डिवाइड होगा, 1, 1, 1 and 1. So from here we can say that all these are the numbers जिनसे की divide करने पे ultimately सभी numbers पूरे के पूरे divide हो गए हैं. So required answer LCM कितना होगा? इन सभी factors का product, that is 2 into 2 into 2 into 3 into 3 into 5. ठीक है? So product कितना हो जाएगा? 5 3 जा 15, 15 3 जा 45. 45 to the 90, 90 to the 180, 180 to the 360. So from here we can say that the LCM will be equal to 360. So this one is
the method of prime factorization and this is the method of common division. ठीक है, so I hope कि आपको समझ में आ गया कि prime factorization method से कैसे solve करेंगे और common division method से कैसे solve करेंगे. ठीक है, so rest of the questions of question number 1 and question number 2 are your homework and you will not be provided the PDF of question number 1 or 2 question number के PDF नहीं मिलेंगे आपको. Now moving to question number 3. So from question number 3 to question number 6, they are based upon only one single formula. वो मैं formula आपको बता देता हूँ, तो आप question number 3 से लेकर के question number 6 तक easily solve कर सकते हैं. ठीक है, that formula is HCF into LCM is equal to first number into second number. ठीक है, HCF into LCM is equal to first number into second number. ठीक है, जो question number 4 में given है, 3 में sorry, HCF of two numbers is 23. ठीक है, HCF कितना है 23, multiply by LCM कितना है 276, that will be equal to फर्स्ट नंबर मल्टीप्लाई बाय सेकेंड नंबर, दैट इज 92. और सेकेंड नंबर फाइंड करना है तो इसको एज इट इज हम लोग क्या लेट कर लेंगे, या तो एक्स लेट कर सकते हैं. सो फॉर फाइंडिंग एक्स, 92 को इधर लाएंगे तो डिवाइड हो जाएगा, तो इट विल गिव अस एक्स इज इक्वल टू 23 मल्टीप्लाई बाय 276 अपॉन 92. ठीक है, डायरेक्टली डिवाइड कर सकते हैं आप चाहे तो 23 वन जा 23 फोर जा 92, फोर वन जा फोर इट विल बी फोर सिक्स 24 एंड फोर नाइन जा 36, दैट मीन्स एक्स विल बी इक्वल टू 69 एंड विच इज द आंसर फॉर योर क्वेश्चन नंबर 3. क्वेश्चन नंबर 3 में फाइंड करना था आपको सेकेंड नंबर या फिर उसी को बोल सकते हैं अदर नंबर, तो बाई यूज ऑफ दिस फॉर्मूला यू कैन इजिली फाइंड आउट द अदर नंबर. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 4 और क्वेश्चन नंबर 5 और क्वेश्चन नंबर 6 जो है ये भी बेस्ड है इसी फॉर्मूले पे, HCF मल्टीप्लाई बाय LCM इज इक्वल टू फर्स्ट नंबर इनटू सेकंड नंबर. ठीक है, चलिए लेट्स मूव फर्दर. लेट्स डू क्वेश्चन नंबर 8, है ना. क्वेश्चन नंबर 8 इज सेइंग फाइंड द लीस्ट नंबर which is exactly divisible by 15, 18 and 24. One number बताना जो 15, 18 और 24 से exactly divisible हो जाए. ठीक है, तो वो कौन सा नंबर होता है, वो नंबर होता है LCM इन तीनों नंबर का. तो लीस्ट नंबर divisible by 15, 18 and 24 will be what? They are LCM. तो LCM निकाल लेंगे हम लोग common division method से. तो 15, 18, 24, 2, 15, 9 are 18 and 12 are 24, again with 2, 15, 9 and 6, again with 2, 15, 9 and 3, अब 3 से divide करेंगे, 3, 5 are 15, 3, 3 are 9 and 3, 1 are 3, अगेन विथ 3 व्हाट विल गेट 5, 1 एंड 1, नाउ विथ 5 तो 1, 1 एंड 1. ठीक है, तो LCM कितना हो जाएगा, 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 3 इंटू 5. ठीक है, प्रोडक्ट करेंगे 5 जा 15, 15 3 जा 45, 45 2 जा 90, 90 2 जा 180, 180 2 जा 360. सो फ्रॉम हियर वी कैन से दैट द लीस्ट नंबर डिविजिबल बाय 15, 18 एंड 24 will be 360. ठीक है, चलिए नाउ लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 9.
क्वेश्चन नंबर 9 इज आल्सो सेम एज क्वेश्चन नंबर 8, लेकिन क्वेश्चन नंबर 9 में एक कंडीशन दे दी गई है कि डिविजिबल भी हो और साथ ही साथ हर केस में 5 रिमाइंडर भी बचना चाहिए, ठीक है। तो व्हाट यू विल बी डूइंग, यू विल बी फाइंडिंग द एलसीएम, और जो एलसीएम आएगा उसमें आप क्या कर दोगे, 5 ऐड कर दोगे, जिससे कि हमेशा 5 जो है रिमाइंडर बचता रहेगा, ठीक है। तो फिर से एक चीज, दीज नंबर डिविजिबल बाय लीज नंबर डिविजिबल बाय 15, 20, 25 and 30 and also leaves remainder 5 and also leaves remainder 5, वो क्या होगा, इनका एलसीएम पहले लेंगे 15, 20, 25 and 30, ठीक है। 2 से स्टार्ट करेंगे 15, 10, 25, 15, नाउ अगेन विद 2 15, 5, 25, 15, नाउ विद 3, 3, 5, 15, 5, 25, 3, 5, 15, नाउ विद 5, 1, 1, 3, 5, 5, 25, 1, नाउ अगेन विद 5, 1, 1, 1 and 1, ठीक है। सो एलसीएम कितना होगा, एलसीएम विल बी इक्वल टू 2 × 2 × 3 × 5 × 5, प्रोडक्ट करेंगे 5 × 25, 25 × 3 = 75, 75 × 2 = 150, 150 × 2 = 300, लेकिन रिमाइंडर चाहिए 5, तो रिक्वायर्ड आंसर क्या होगा, रिक्वायर्ड आंसर विल बी 300 + 5, क्योंकि 5 रिमाइंडर चाहिए हमको, सो आंसर विल बी 305, ठीक है। तो दिस इज सॉल्यूशन ऑफ योर क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 10 में भी सिमिलर ऐसे ही करना है, क्या करना है, एलसीएम लेना है, ठीक है, और वही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन 11 में भी क्या करना है, आपको एलसीएम लेना है। इट इज सेइंग कि दो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हैं, एक हर 50 मिनट्स के बाद बीप करती है और दूसरी हर 20 मिनट्स के बाद बीप करती है। अगर लास्ट टाइम वो 10 AM पे बीप करी थी तो अगली बार कब बीप होंगी, सो क्या करेंगे, 15 मिनट्स और 20 मिनट्स का एलसीएम लेंगे। सो एलसीएम ऑफ 15 मिनट्स एंड 20 मिनट्स विल बी व्हाट, 60 मिनट्स, ठीक है। तो अगर लास्ट टाइम 10 एएम पे बीप हुई थी तो अगली बार 60 मिनट्स बाद, दैट इज 1 आवर के बाद बीप होंगी, सो 11 एएम पे बीप हो जाएगी, ठीक है। दिस इज द कंप्लीशन ऑफ चैप्टर 6, दैट वाज नंबर सिस्टम और प्लेइंग विद नंबर्स। नेक्स्ट चैप्टर इज सेट्स, व्हिच विल बी स्टार्टेड फ्रॉम नेक्स्ट क्लास। थैंक